चलो आज मैं पौधे लेके जा रहा हूँ। देखो बच्चों, मैं पौधे लेके जा रहा हूँ क्योंकि मुझे पौधे लगाना है। कहते हैं ना, वातावरण को अच्छा रखना चाहिए और ये वातावरण को अच्छा रखने के लिए हमें पौधों की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए मैं पौधे लेके जा रहा हूँ। अरे मैं भी जा रहा हूँ, अपने ऑटो के साथ जा रहा हूँ आज ऑटो लेके। मेरे दोस्त ने मुझे बुलाया है तो चलो मैं ऑटो लेके चलता हूँ। मैं जा रहा हूँ अपना ऑटो लेके। अरे रुको रुको भाई, ये देखो, ये यहाँ क्या है? यहाँ तो खूब सारे प्लांट रखे हुए हैं। अरे इस पौधे का क्या करोगे? मैं इस पौधे को लेके जा रहा हूँ अपने घर, क्योंकि मैं पौधा लगाऊंगा। सब जगह वातावरण अच्छा होना चाहिए, क्योंकि जंगल के सारे पौधे कट जा रहे हैं, इसलिए हमें पौधा लगाना बहुत ज़रूरी है। तो मैं पौधे लेके जा रहा हूँ। अच्छा अच्छा, तो तुम कहाँ जा रहे हो? मैं भी जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे जाना था ऑटो लेके एक सवारी लेने के लिए। चलो तो मैं चलता हूँ। ठीक है, तुम निकलो, मैं भी चलता हूँ। चलो चलो, चलता हूँ मैं भी ऑटो लेके। शायद कोई सवारी मुझे मिल जाए तो मैं सवारी बैठा लूँगा। आज मेरी कोई भी कमाई नहीं हुई है। क्या करें, महंगाई का ज़माना है और कमाई भी कुछ भी नहीं, खर्चे बहुत ज़्यादा हैं। अरे ये देखो, ये क्या, यहाँ पर तो एक पुलिस कार पलटी हुई है। चलो हम इसकी मदद करते हैं। चलो चलो, हम इसकी मदद करते हैं। अरे ये क्या, ये तो पुलिस कार है। कहीं इसमें पुलिस भाई तो नहीं बैठे हैं? चलो देखते हैं। लेकिन ये इतना मजबूत और इतना, अरे ये गाड़ी इतनी मजबूत है, मैं कैसे उठाऊंगा? फिर भी ट्राई करता हूँ। चलो उठाते हैं। आहा, मैंने उठा लिया। अरे ये देखो, ये तो सुपर स्पीड पुलिस कार है, लेकिन इसमें पुलिस भाई तो दिख नहीं रहे हैं। अंदर अंधेला है, शायद कांच बंद है इसलिए। तो चलो, हमने इस गाड़ी की मदद कर दी है। अरे पुलिस भाई, कहाँ हो तुम? अरे मैं इस गाड़ी के अंदर फंसा हुआ हूँ। अरे तुम्हें कोई हेल्प चाहिए? नहीं नहीं, कोई बात नहीं, तुमने मेरी गाड़ी को सीधा कर दिया, वही बहुत बड़ी बात है। मैं इसमें फंस गया था क्योंकि रास्ते में बहुत बारिश हुई है और बारिश की वजह से मेरी कार के चक्के फिसल गए, इसलिए मैं यहाँ गिर गया। चलो अच्छी बात है, मैं यहाँ यानी टाइम पर आ गया और तुम्हें बचा लिया। चलो ठीक है, तो मैं आपको यहाँ छोड़ के जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे अभी सवारी ढूंढने के लिए जाना है। मेरी कोई भी कमाई नहीं हुई है। आज सुबह से मैं निकला हूँ पर मेरी एक भी कमाई नहीं हुई है। तो चलो मैं चलता हूँ। ओके, बाय बाय। ठीक है। चलो चलो हम चलते हैं, अभी मुझे सवारी ढूंढना है, आज मेरी एक भी कमाई नहीं हुई है। चलो चलो चलता हूँ। क्या बताऊँ, आज पूरा दिन मेरा ऐसे ही निकल गया और एक भी सवारी नहीं मिली। आज कमाऊंगा नहीं तो मैं खाऊंगा क्या? मैं अपने घर में क्या खिलाऊंगा सभी को? मेरा परिवार तो भूखा होगा। तो चलो चलो, कोई मिल जाए सवारी मुझे शायद। ओ ऑटो वाले भाई, अरे ऑटो वाले भाई, रुको रुको। अरे क्या हो गया? अरे मुझे सवारी की ज़रूरत है। देखो मेरी कार वहाँ पर पलट गई है और मैं जा नहीं सकता, क्योंकि गाड़ी तो मेरी ख़राब हो चुकी है। अब मैं अपने घर कैसे जाऊँ? क्या तुम मुझे मेरे ऑटो में अपना, क्या तुम अपने ऑटो में मुझे बैठने की इजाज़त दोगे? अरे कोई बात नहीं, चलो मैं पहले तुम्हारी गाड़ी को उठा देता हूँ, हो सकता है तुम्हारी कार सही हो जाए। अच्छा अच्छा, चलो ठीक है, तो मैं तुम्हारी गाड़ी की मदद कर देता हूँ। चलो चलो। अरे रुको रुको, मैं भी तुम्हारी मदद करता हूँ। अरे ऐसी कोई बात नहीं है, मैं अकेले ही मदद कर लेता, लेकिन क्या बताऊँ, बहुत कमजोरी महसूस हो रही है। अरे हल्क होते हुए भी इतने कमजोर हो? हाँ हाँ, कमजोरी तो है। चलो कोई बात नहीं, मैं ही तुम्हारी गाड़ी की मदद कर देता हूँ। देखो देखो, यहाँ का तुम्हारी कार पलटी हुई है, लेकिन मुझे तो नहीं लग रही कुछ खराब है। चलो कोई बात नहीं, उठा लेते हैं। चलो तुम उधर से मदद करो, मैं इधर से करता हूँ। ओके। वाह, अरे वाह भाई, तुम्हारी कार तो बहुत ही मस्त है। हाँ मेरी कार बहुत ही अच्छी है, लेकिन क्या बताऊँ, गाड़ी मेरी पंचर हो चुकी है। अब मैं कैसे जाऊँगा अपने घर? कोई बात नहीं, मैं इस गाड़ी को यहीं छोड़ देता हूँ, मैकेनिक बना के ले आएगा। चल तब तक तुम मेरे ऑटो में चलो, क्योंकि मेरा ऑटो रिक्शा खाली ही है और सवारी ही ढूंढ रहा था। मेरी भी कुछ कमाई हो जाएगी और मुझे 4 पैसे मिल जाएंगे। ठीक है, चलो मैं तुम्हारे ऑटो में ही चलता हूँ। चलो चलो भाई, संभल के बैठना, मेरा ऑटो बहुत खतरनाक है। चलिए कोई बात नहीं, मैं बैठ गया हूँ। अरे भाई ये क्या कर रहे हो? ऑटो, मेरी ऑटो तो, अरे अरे भाई ये क्या करे, ऑटो गाड़ी तो मेरी है। अरे कोई बात नहीं, मुझे तो लगता है तुम बहुत मरले हुए हुए, खुद भी तो चला नहीं पा रहे हो। एक काम करता हूँ, मैं ही लेके चलता हूँ। अरे तुम मेरी मदद क्या करोगे? तुम्हारी गाड़ी तो पहले से ही पलट गई थी, मैंने सीधा किया था। चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें लेके चलता हूँ। मुझे अपने घर छोड़ देना, उसके बाद लेके अपना ऑटो चले जाना, तब तक तुम्हारे ऑटो को मैं ही चलाता हूँ। ठीक है चलो। हम काफी दूर है, कहाँ है? अरे रुको रुको, यही मेरा है घर, मुझे यहाँ उतार दो, अपनी खटारी ऑटो को लेके चले जाओ। मैंने एक तो मदद की, ऊपर से मुझे मेरी ऑटो को खटारी कहते हो? चलो कोई बात नहीं, निकलो यहाँ से। हाँ हाँ, तुम्हारे ऑटो को मैंने छोड़ दिया है। चलो मैं अपने घर चला जाता हूँ। चलो। अरे ये हल्क मॉन्स्टर तो कितना बेकार निकला, मुझे तो पैसे भी नहीं दिया। अब मैं अब क्या खाऊं पीऊंगा? सुबह सुबह मेरी खाली बोहनी भी नहीं हुई और मैं 1 रुपए की भी मेरी कमाई नहीं हुई। चलो कोई बात नहीं, आज ऐसे ही चलता हूँ। रुको।
चलो चलो मैं भी चलता हूँ, मेरा दोस्त जा रहा था पौधे लेकर, चलो देखता हूँ वो गया कि यहीं पर है। अरे ये क्या, मेरा दोस्त तो यहीं है। अरे अरे रुको भाई, अरे क्या हो गया यहाँ, तुम क्या कर रहे हो? अरे मैंने सोचा मैं भी क्यों ना इसमें मदद ले लूँ। अच्छा अच्छा, मदद करना चाहते हो, चलो कोई बात नहीं। अरे अरे रुको रुको भाई, मैं भी आ रहा हूँ। अरे हल्क भाई, तुम कहाँ जा रहे हो? क्या बताऊँ, एक मुझे मैंने खटारा ऑटो मिल गया, और वो ऑटो का ड्राइवर इतना गंदा था, बहुत परेशान किया था। मैंने उसका ऑटो को लेके फिर अपने घर आ गया। अरे लेकिन मैंने सोचा क्यों ना मैं तुम्हारी मदद कर दूं। मेरी मदद क्या करोगे? अरे ये जो तुम पौधे रखे उसे लगाने में हम तुम्हारी मदद कर देंगे। अच्छा अच्छा, चलो एक से भले दो और दो से भले तीन। तो चलो मेरी गाड़ी में बैठ जाओ, हाँ, और अब हम इस पौधे को लेके जाएंगे लगाने के लिए। तो आओ आओ दोस्तों, सारे लोग गाड़ी में बैठ जाओ। तो चलो हम सभी गाड़ी में बैठ जाते हैं। अरे वाह, ये देखो कितने सारे यहाँ पर पौधे हैं। इस पौधे को हम लगाएंगे ताकि हरियाली हो सके, क्योंकि जंगल के सारे पौधे कट चुके हैं, जिससे जानवर शहर में आ जाते हैं और बड़ी दिक्कतें होती हैं। और हम पौधा लगाएंगे तो सारे जानवर जंगल में ही रहेंगे। तो चलो हम पौधा लेके चलते हैं। तो बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलो मिलती हूँ अगले वीडियो में।